तो दोस्तों अपने स्क्रीन पर आ गए हैं। पिछली क्लास में अपनों ने देखा था, थोड़ा ओवरव्यू दे देता हूँ। फ़ॉन्ट के अंदर अपनों ने देखा था कि जो इनके बारे में पढ़ा था, जो डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट साइज़ होता है वो अपना कैलिबरी होता है, आपको बताया गया था। ओके। और मैंने आपको बताया था कि डिफ़ॉल्ट जो फ़ॉन्ट थीम है वो कैलिबरी और फ़ॉन्ट साइज़ जो है 10.5 की बताया था मैंने। जैसे ये अपना एमएस वर्ड का खोल दिया है मेन थीम पेज। तो इसके अंदर क्या है कि जो मेन जो इसमें जो थीम होगी वो एरियल होगी और फ़ॉन्ट साइज़ जो होगा अपना डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट साइज़ वो 10.5 होगा। इसके बारे में मैंने आपको बताया कि यहाँ से इंक्रीज़ हो जाएगा फ़ॉन्ट का साइज़ और फ़ॉन्ट साइज़ डिक्रीज़ होगा यहाँ से। और जो इससे चेंज केस होगा और इससे जो मैंने आपको बताया था क्लियर फॉर्मेटिंग होगा, जो भी फॉर्मेटिंग होगा वो क्लियर हो जाएगी। और ये इनके बारे में बताया गया था, आप पिछले क्लास में आप देख सकते हैं। आज अपने बात करेंगे फ़ॉन्ट के डायलॉग बॉक्स की। दोस्तों ये फ़ॉन्ट है, होम टैब में ग्रुप है फ़ॉन्ट। फ़ॉन्ट ग्रुप में जो अपने बात करेंगे डायलॉग बॉक्स की। डायलॉग बॉक्स यहाँ से ओपन होगा इस कोने से। यहाँ से अपने देखिए क्या-क्या इफ़ेक्ट्स हैं यहाँ। इसमें काफ़ी इफ़ेक्ट्स आते हैं, जैसे स्ट्राइक थ्रो करने को कहे तो स्ट्राइक थ्रो, डबल स्ट्राइक थ्रो, सुपरस्क्रिप्ट, सबस्क्रिप्ट, स्मॉल कैप, ऑल कैप और हिडन यहाँ से कर सकते हैं चेंजेस। तो दोस्तों जैसे मैं आपको क्वेश्चन दे देता हूँ कि ये पैराग्राफ है, इस पैराग्राफ को इस पैराग्राफ को जो अपने को क्या करना है, डबल स्ट्राइक थ्रो करना है। तो कैसे, सबसे पहले अपने इस पैराग्राफ को सिलेक्ट करेंगे, 3 बार क्लिक करेंगे तो पैराग्राफ सिलेक्ट होगा। उसके बाद में फॉन्ट में जाएंगे। क्वेश्चन ध्यान से सुनिए कि पूरे पैराग्राफ को डबल स्ट्राइक थ्रो करना है। तो फॉन्ट में गए, फॉन्ट में डायलॉग बॉक्स में गए, ये है डायलॉग बॉक्स। इसमें ये देखिए इफेक्ट्स में देखिए डबल स्ट्राइक थ्रो आ रहा है। अगर पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट किया और डबल स्ट्राइक थ्रो पे किया, इसको अप्लाई कर दिया दोस्तों, ओके कर दिया, तो ये पूरा पैराग्राफ है डबल स्ट्राइक थ्रो में हो गया। ओके, इसे ही बोलते हैं डबल स्ट्राइक थ्रो इफेक्ट। तो ये क्वेश्चन हो गया। आपको सेकंड क्वेश्चन में आपको बताता हूँ, जैसे दे सकते हैं कि इसको मैं इसकी फॉर्मेटिंग डबल स्ट्राइक थ्रो की एक बार क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया कि कैसे होगा डबल स्ट्राइक थ्रो। अब आगे देखिए, अगर पूरे पैराग्राफ को स्ट्राइक थ्रो करना है तो अपने दो तरीके से कर सकते हैं। एक यहाँ से ऑप्शन है स्ट्राइक थ्रो का। डबल स्ट्राइक थ्रो और स्ट्राइक थ्रो अलग अलग है दोस्तों। स्ट्राइक थ्रो से सिंगल लाइन आएगी, जैसे मैं इसको स्ट्राइक थ्रो करके दिखाता हूँ। और डबल स्ट्राइक थ्रो करेंगे तो डबल लाइन आएगी, जैसे इस स्पेस को मैं डबल स्ट्राइक थ्रो करके बताता हूँ आपको। तो ये दोस्तों है सिंगल स्ट्राइक थ्रो। नॉर्मल स्ट्राइक थ्रो बोले तो ये है डबल स्ट्राइक थ्रो, जो स्पेस को मैंने कर दिया है। इसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है, जैसे कि स्मॉल कैप्स करना है। क्वेश्चन दे देगा आपको कि पैराग्राफ को स्मॉल कैप्स में करो। ये पैराग्राफ है, कोई भी दे दे आपको, बोल दे कि प्रथम पैराग्राफ को करो, सेकंड को करो, थर्ड को करो। तो आपको इफेक्ट्स कैसे चेंजेस करने हैं वो मैं आपको सिखा रहा हूँ। और जो भी आपको पैराग्राफ दे वो काउंट करके आप उसमें वो चीज़ अप्लाई कर दीजिए, जो भी इफेक्ट आपको बताए। जैसे सपोज करो कि इस पैराग्राफ के लिए बोल रहा है कि इसमें स्मॉल कैप्स करना है, तो क्या करना है दोस्तों, इस पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद सिलेक्ट कैसे करना है, 3 क्लिक करके सिलेक्ट करना है। 3 क्लिक करके सिलेक्ट कर सकते हो, या कैसे सिलेक्ट कर सकते हो, पैराग्राफ के शुरुआत में गए और शिफ्ट के साथ कर्सर को एंड में लेके क्लिक किया, तो ये पूरा पैराग्राफ शिफ्ट हो सिलेक्ट हो गया। अब अपने को क्या करना है, फॉन्ट में जाना है। अपने को कौन सा इफेक्ट डालना है, स्मॉल कैप्स के लिए बात कर रहे हैं, स्मॉल कैप्स इफेक्ट डालना है। तो डायलॉग बॉक्स में गए, ये स्मॉल कैप्स में आ गए, यहाँ स्मॉल कैप किया और इफेक्ट डाल दिया। तो दोस्तों ये थोड़ा चेंज हुआ है, जो आप देख सकते हैं ये स्मॉल कैप में हो गया। ठीक है, तो क्वेश्चन दे अगर आपको स्मॉल कैप्स में अप्लाई करना है तो कैसे अप्लाई करोगे, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों दूसरा
क्वेश्चन दे देता है ऑल कैप्स अप्लाई करो, तो ये यहाँ से फ़ॉन्ट में भी ये ऑल कैप्स है तो आप ऑल कैप्स भी अप्लाई कर सकते हो। जैसे नीचे वाले पैराग्राफ में आपको ऑल कैप्स अप्लाई करके दिखाता हूँ, इस पैराग्राफ में ऑल कैप अप्लाई करके देखते हैं। हमने पैराग्राफ को सिलेक्ट किया, फ़ॉन्ट में गए, डायलॉग बॉक्स में और इफेक्ट्स में जाके जो भी आपको इफेक्ट बताया गया है ऑल कैप्स बताया है तो ऑल कैप्स अप्लाई करो और ओके कर दो। तो दोस्तों इसमें ये क्या है, ऑल कैप्स में अप्लाई जो है ऑल कैप्स इफेक्ट अप्लाई हो गया है यहाँ। ठीक है दोस्तों, तो आगे चलते हैं अपने, और मैं आपको बताता हूँ डायलॉग बॉक्स के बारे में, इसमें क्या क्या इफेक्ट्स आएंगे। आपको मैं कलर अंडरलाइन के बारे में बताता हूँ, कलर अंडरलाइन करना है। ठीक है, कैसे होगा, आपको बता दे कि ये पैराग्राफ है, इसकी ये लाइन है, इसको कलर अंडरलाइन करना है। फर्स्ट सेकंड पैराग्राफ की, ये सेकंड पैराग्राफ है अपना, इस सेकंड पैराग्राफ की फर्स्ट लाइन को कलर अंडरलाइन करना है रेड कलर से। तो कैसे करेंगे दोस्तों, पहले इसको सिलेक्ट करेंगे, जो भी इफेक्ट अपने को डालना है और जिस पर डालना है पहले उसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। सबसे पहला तो यही अपना स्टेप रहेगा। तो लाइन को अंडरलाइन करना है कलर, तो इस लाइन को सिलेक्ट किया, उसके बाद में फ़ॉन्ट डायलॉग बॉक्स में गए, फिर अंडरलाइन किया। ओके, और अंडरलाइन का जो कलर है वो सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ से कलर सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मुझे रेड कलर का अंडरलाइन करना है तो यहाँ से रेड कलर का लिखा। ठीक है, तो इसमें क्या कहे, अंडरलाइन स्टाइल अंडरलाइन किया और अंडरलाइन कलर सेलेक्ट किया और ये अप्लाई कर दिया। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि ये पूरी लाइन है जो रेड कलर से अंडरलाइन हो गई है। ओके, तो जो भी आपको कलर बताए आप उसमें कर सकते हो। हाँ, एक और बात, ये अपनों ने पूरी लाइन को अंडरलाइन किया, वहीं अगर आपसे बोल दे कि पूरी लाइन के जो वर्ड्स ओनली को अंडरलाइन करो तो कैसे करेंगे। सपोज करो कि ये है वर्ड्स ओनली करना है, तो इसमें क्या फर्क रहेगा आप यहाँ देख सकते हो कि मैंने ये लाइन सेलेक्ट की, ये तो पूरी लाइन को अंडरलाइन किया और यहाँ सिर्फ वर्ड्स पे अंडरलाइन करना है। तो मैं लाइन सेलेक्ट की, वापस फॉन्ट से डायलॉग बॉक्स में गया और यहाँ से मैंने अंडरलाइन किया। अब यहाँ देखिए वर्ड्स ओनली कहे ना, तो वर्ड्स ओनली ये यहाँ मिलेगा आपको, वर्ड्स ओनली पे क्लिक किया और फिर जो भी आपको अंडरलाइन करना है, मान लो इसे ही अपने ब्लू में कर लेते हैं, वर्ड्स ओनली अंडरलाइन करना है ब्लू कलर में, तो ब्लू किया, सिलेक्ट किया। अब वर्ड्स ओनली है, ये ध्यान दीजिए, सिर्फ शब्दों के नीचे अंडरलाइन होगी, पूरी अंडरलाइन नहीं होगा। ये यहाँ से इफेक्ट आ गया, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये सिर्फ वर्ड्स पे बीच बीच में ये कट लगे हुए हैं, ये देखो कंटिन्यू नहीं है ये लाइन, क्यों, ये सिर्फ वर्ड्स को अंडरलाइन कर रहे हैं और ये पूरी लाइन को अंडरलाइन कर रहे हैं। ये डिफरेंस है। जैसा भी आपको इफेक्ट दिया जाए आप वैसे इफेक्ट डाल दीजिए, जैसा भी क्वेश्चन में बताया गया है दोस्तों। ओके, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स में और देखते हैं क्या क्या चीजें हैं। स्ट्राइक थ्रो, डबल स्ट्राइक थ्रो मैंने आपको बता दिया है। सुपर स्क्रिप्ट, सबस्क्रिप्ट पिछले क्लास में बता दिया गया था, और आपको आपने नहीं देखी है तो वो वीडियो जाके देखे, लेक्चर 1। और स्मॉल कैप्स, ऑल कैप्स के बारे में बता दिया जो पूछा जाता है। दोस्तों अपने यहाँ से भी फॉन्ट साइज चेंज कर सकते हैं, इसमें फॉन्ट में जो मैंने आपको यहाँ से बताया कि यहाँ से फॉन्ट साइज इंक्रीज होता है सेलेक्ट करके, तो आप डायलॉग बॉक्स में आकर भी चेंज कर सकते हो, एक ही बात है। जैसे मैं यहाँ से आपको चेंज करना सिखाता हूँ कि मुझे इस पैराग्राफ का साइज चाहिए 14 साइज करना है, तो इस पैराग्राफ को सिलेक्ट किया, फॉन्ट के डायलॉग बॉक्स में आए और यहाँ देखिए ये साइज दिखा रहा है 10.5, अपने को चाहिए 14, तो आप मैनुअली यहाँ से डाल सकते हो, बैक स्पेस से ही काटा और 14 डाला और एंटर मारा। तो दोस्तों ये इसका साइज जो हो गया यहाँ इंक्रीज हो गया, यहाँ से आप देख सकते हो 14 हो गया। जिस भी पैराग्राफ का जितना भी साइज आपको बताइए, पैराग्राफ को सिलेक्ट करो और साइज मैनुअली जो अपने कीबोर्ड से है ना, नंबर जो पैड है अपना वहां से डाल के उसको एंटर मार दो तो वो हो जाएगा वो साइज का। ठीक है दोस्तों, अब आगे बात कर लेते हैं अपने फॉन्ट में जो एडवांस्ड है इसमें। तो अब स्पेसिंग की बात करते हैं दोस्तों कि स्पेसिंग अपने को कितनी करनी है। आपका क्वेश्चन ऐसे देगा कि आप स्पेसिंग कीजिए,
लाइंस के बीच में जो ये जगह दिख रही है आपको, ये लाइंस हैं, इनके बीच में ये जो जगह दिख रही है, ये इसी स्पेसिंग कहते हैं दोस्तों। ठीक है, तो ये स्पेसिंग से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है कभी कभी, कि स्पेसिंग इतने सेट कीजिए या इतने सेट कीजिए, या स्पेसिंग 1.5 सेट कीजिए, तो कैसे स्पेसिंग सेट होगी दोस्तों। तो स्पेसिंग कैसे सेट होगी, मैं गया पैराग्राफ में। ठीक है, इसी पैराग्राफ को ले लेते हैं, ये पैराग्राफ है। इस पैराग्राफ की स्पेसिंग अपने को सेट करनी है, तो पैराग्राफ को सिलेक्ट किया, फॉन्ट के डायलॉग बॉक्स में गए, और कितनी सेट करनी है, अब यहाँ से देखिए ये बढ़ा सकते हो, मुझे 0.5 सेट करनी है स्पेसिंग, तो मैंने ये बढ़ा सकते हैं 0.3, 0.4, 0.5, 6, ये कम कर सकते हैं, तो 0.5 सेट करनी मुझे, तो स्पेसिंग 0.5 सेलेक्ट की और ओके दबाया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसकी जो स्पेसिंग है, ये बीच में जो स्पेस है ये बढ़ गया है, 0.5 हो गया है ना। वही इसकी स्पेसिंग में, जैसे आपको बोले कि 1.5 लाइन करनी है स्पेसिंग, तो कैसे करेंगे, इसको सिलेक्ट किया, मुझे 1.5 करनी है स्पेसिंग, क्वेश्चन आएगा कि जो पैराग्राफ दिया गया है, सेकंड थर्ड जो भी पैराग्राफ आपको बोले, उसकी लाइन स्पेसिंग इतनी सेट करें, 0.5 सेट करें, 1 सेट करें, 1.5 सेट करें, 2 सेट करें। तो आपको क्या करना है, इसे सिलेक्ट करना है, फ़ॉन्ट के डायलॉग बॉक्स में जाना है, एडवांस्ड में जाना है, और जितनी भी आपको कहे स्पेसिंग, मुझे जैसे 1.5 सेलेक्ट करनी है, तो मैं मैन्युअली डालूंगा 1.5 और एंटर मार दूंगा दोस्तों। तो इसकी जो स्पेसिंग है ना, वो 1.5 हो गई है। ओके, तो ये जो इनके बीच में जो आपको डिस्टेंस दिख रहा है, FOR, ये देखो ये बीच में ये स्पेस बढ़ गया है अभी ना, इसे ही स्पेसिंग बोलते हैं दोस्तों। तो जितनी भी स्पेसिंग बताए आपको, वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। ये एक्सपेंडेड है दोस्तों, आप इसको कंडेंस्ड भी कर सकते हो, कि 1.5 कंडेंस्ड कर दी, तो ये आपस में ना, अभी ये दूर दूर है वर्ड्स, अब मैंने कंडेंस्ड कर दी यहाँ। अगर कंडेंस्ड करेंगे तो ये देखो ये आपस में ना एक दूसरे के अंदर ही घुस गए वर्ड्स। ठीक है, शब्द एक दूसरे के ओवरलैप कर रहे हैं एक दूसरे को, तो ये तो हो गई कंडेंस्ड, क्यों एकदम पास पास आ गए। वहीं अगर 1.5 पॉइंट अगर एक्सपेंड करना है, तो एक्सपेंड में फिर ये वर्ड्स दूर दूर हो जाएंगे। इनके आपस में जो दूरियां हैं, लाइन स्पेसिंग की बात नहीं कर रहे दोस्तों, जो ये SPA जैसे ये लिखा हुआ है, तो P और A के बीच में जितनी दूरी है ना, ये बढ़ेगी इसमें। जैसे L और I के बीच में, वर्ड्स के बीच में जो आपस में जो जगह है ना, ये स्पेस है जो, ये कम ज्यादा होगा, तो इसे स्पेसिंग बोल देंगे। ठीक है, लाइन स्पेसिंग देखेंगे अपने, वो अलग चीज है, और ये स्पेसिंग आपको मैंने बता दी है कि कैसे होगी फ़ॉन्ट के डायलॉग बॉक्स में जाके। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं जो फ़ॉन्ट के अंदर जो मैंने आपको एडवांस्ड में जो स्पेसिंग बता दी है फ़ॉन्ट में, मैंने ये पूरा कंप्लीट कर लिया है, और ये कंप्लीट कर लिया, और जो इफेक्ट्स हैं वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, ये चीज़ कंप्लीट कर ली है दोस्तों। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। कल अपने पढ़ेंगे पैराग्राफ बॉक्स के बारे में, कि इसमें पैराग्राफ जो बॉक्स है इसमें क्या क्या रहेगा, क्या इस टैब में रहेगा। होम होम टैब का ये है। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं दोस्तों, और देखेंगे कि क्या है, क्या कैसे इसको अपने नेक्स्ट कंटिन्यू करेंगे। तो मैं आपको कुछ क्वेश्चंस एक बार और रिवाइज करवा देता हूँ, तो अब ये देखिए। थैंक यू।